हे गाइस, तो आप लोगों को स्वागत है हमारे आज के और एक नए वीडियो पर। तो आज के इस वीडियो पर मैं आप लोगों को पैडल का बॉल बदल कर नया बॉल लगाकर दिखाऊंगा। आप लोग हमारे चैनल पर नए तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ऑन करिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आप लोगों को साइकिल के रिलेटेड वीडियो मिलते ही रहेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखिए, स्टेप बाय स्टेप मैंने दिखाया है।